अस्सलाम वालेकुम। पेशेंट की एज अराउंड 90 ईयर्स है। इनकी हिस्ट्री है कि 10 साल पहले इनको टीबी हुई थी, इसका इलाज भी हुआ इनका। लेकिन अब पेशेंट दोबारा है, उनको खांसी बलगम है, उनका चेस्ट एक्सरे करवाया तो देखें ये एक साइड पे जो फेफड़ा है वो छोटा हुआ है, एक तरफ बड़ा है, और ये दरमियान में मीडियास्टिनम है, दिल और इसके ऊपर शरियान है, ये भी इस साइड पे हुई हुई हैं, और ये जो सांस की नाली ट्रेकिया जिसको हम कहते हैं, ये भी लेफ़्ट साइड पे खिंची हुई है। मतलब यहाँ पे कोई फाइब्रोसिस है जो कि इसको अपनी तरफ खींच रही है। तो ये बेसिकली एक कॉम्प्लिकेशन है पोस्ट टीबी फाइब्रोसिस। मतलब टीबी के बाद एक कॉम्प्लिकेशन है कि फेफड़ा सिकुड़ता है और अपनी तरफ चीज़ों को खींच लेता है। तो ये वही कॉम्प्लिकेशन है, और साथ में ब्रोंकिएक्टिक चेंजेस भी हैं कि सांस की नालियाँ थोड़ी स्वेल हो गई हैं, उनका डायमीटर बढ़ गया, उसके अंदर रतूबतें हैं, खांसी बलगम आ रही है। तो अगला हमारा इसमें प्लान ऑफ एक्शन होगा कि पेशेंट को हमने सीटी करवाना है, HRCT चेस्ट, और फिर हमने इसमें स्पुटम फॉर MTB भी करवाना है। बाकी हम इसमें पेशेंट के लंग फंक्शन टेस्ट भी करवाएंगे। तो ये एक पेशेंट का केस मैंने कहा मैं आपसे डिस्कस करूं।